हेलो गाइस, दिस इज एनफ जैद, यू आर नाउ वाचिंग प्रो ब्लू 15। आई होप सभी अच्छे हो गए एंड वेलकम टू अनदर ब्लॉग। आज हम लोग जा रहे हैं लद्दाख। वो आगे सस्पेंस है, देखते हैं क्या होता है। सस्पेंस आगे सस्पेंस मिलेगा। अभी तो फिलहाल हम लोग लद्दाख जा रहे हैं और हमारे साथ अभी 3 गाड़ियां हैं, तीनों एम्प्टी हैं और अलग अलग टास्क और फ्लेवर में है। एक ब्लू है, एक वाइट ब्लू है और एक बिल्कुल ही मल्टी टास्क कलर है। बाकी देखेंगे क्या टास्क है। अभी फिलहाल ये लोग पीछे चल रहे हैं। तो गाइस यहाँ से अब हम हाइपर राइडिंग करते हुए जाएंगे। फिलहाल हमारे पीछे 2 लोग और हैं एमटी पे, अभी भाई लोग आगे आएंगे। ये फुल रिएक्शन मिलते हुए चमूलों का रिएक्शन तो मिलना ही मिलना है। अभी देखेंगे दोनों एमटी का भी रिएक्शन कितना ज़बरदस्त आता है। एक एरिया हमारी भाई और एक तो भाई बनी हेलमेट के साथ है। थोड़ा बहुत तो आगे निकले और भाई इन्होंने तो फुल मॉडिफाइड करा रखी है, मल्टी टास्क। कलरफुल है। अभी गाइस इन लोगों की लीनिंग चेक करते हैं। हल्की कर ली सबने। लीनिंग भाई साहब दोनों के हल्की पे मारी है, लेकिन भाई साहब आज तो कुछ रिएक्शन नहीं मिलेगा जबरदस्त बनी हेलमेट के साथ। तो एमटी का काफिला निकला भाई साहब, जबरदस्त वाला। तीनों एमटी ग्रुप। और साथ में एग्जॉस्ट हो गया यार, बहुत लाउड हो रहा है। ऐसा था आज वीले वीले तो खड़े नहीं होंगे। देख सकते हो दिल्ली का वेदर जबरदस्त ठंडा हो रहा है। भाई का रिएक्शन जबरदस्त है। मुझे लग रहा है ओखला साइड से जा रहे हैं भाई। तुम्हारा भाई दिल्ली में है कि दिल्ली का रोड नहीं पता। आजकल इंस्टाग्राम तो चल ही रहा होगा, टैग करो भाई, मेरे को टैग कर देना। ये कौन सा फ्लाईओवर बन रहा है पता नहीं।
सेटिंग निकालते हुए भाई साहब जबरदस्त चला रहे हैं अभी। कहीं पिचकारी स्पीड बट किल्स। अरे नहीं, हम दोनों का वेट ज्यादा। गाइस हम लोग पहुंचने वाले हैं, बस 2-3 किलोमीटर रह गया है मिनी लद्दाख। अब दिखाएंगे ऑफ रोडिंग भी, लेक भी और माउंटेन भी, सब दिखेगा। तो जल्दी से चलते हैं अंदर को, फिर दिखाते हैं आपको मिनी लद्दाख। भाई अंदर जाना है, किधर से ये? मिल रहा है बच्चों का रिएक्शन मिनी लद्दाख वाला। अंदर किधर जाना? सीधा? मैं कौन सा सीधा? आओ ऑफ रोडिंग स्टार्ट हो गई। हम हाँ मैं तो आया हूँ। ओहो भाई क्या जंगल से रास्ता निकल रहा है, देख रहे हो? मैं कौन सा वाला है? भाई यहाँ से। अरे भैया काटे से तो थोड़ी ना रास्ता है ये तो, और क्या है? वहाँ जाना, वहाँ बंदे वहाँ खड़े हुए। हाँ आओ लद्दाख का मजा लो। आओ आओ आगे आओ। कहाँ जाओगे? यहाँ से नहीं है रास्ता यार, ये बहुत बड़ा फैला हुआ है ये। नीचे से भी जा रहा है, अगर नीचे से। हाँ नीचे से है ना वो।
अबे मोड़ो, अबे उतर क्यों गए? वहाँ जाना है मैं नीचे। बाइक लेके? हाँ वो नीचे वाला रास्ता चल रहे हैं। पागल है क्या? इसकी तो फटने लगी अभी से। अबे हम जो आए ना वहाँ उतरेंगे, वहाँ नीचे जाते हैं वहाँ। ये बहुत लंबा फैला हुआ है, हम अलग तरीके से रास्ते से अंदर आए। पूरा रास्ता इधर से आ रहा है। हाँ तो मैं तो रुक जा। थोड़ा रुक जा, अभी रुक जा। यहाँ मैप काम नहीं करेगा ना, हम दूसरी तरफ से अंदर आए, इसका अपोजिट साइड भी है। वह बहुत लंबा फैला है ये। नीचे से ही होगा बस, ये तो यहीं तक का है, अंदर जा ही नहीं रहा। अंदर नहीं जा रहा? हाँ नीचे वाला है शायद। वापस आ जाएगी। यहाँ से वापस आ जाएगी। है? हाँ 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 हाँ। ये रूट चेंज है मुझे लग रहा है। वो बंदे जो नीचे है ना, वो मुझे लग रहा है आगे से कहीं से है। ये गांव वाले ही बताएंगे, यहाँ पे तो मैप काम करेगा नहीं। वैसे ऊपर से देख कर आओ। नहीं ऊपर से देख कर आओ ना, नीचे रास्ता जा रहा है। भाई ऊपर से देख लो, नीचे रास्ता जा रहा है। कह रहे हैं। अच्छा नीचे है क्या? हाँ ये नीचे जा रहा है, वो ऊपर जाके वहीं खत्म है बस। रुक जाओ, दो बंदे और आ रहे हैं पीछे। हाँ तो साथ में ही चल रहे हैं। हाँ हाँ ठीक है ठीक है। अरे तुम्हारे लिए बना दूंगा या बनने वाला? है? बनने वाला? अरे भगाओ, चलाने इस पे क्रेज खत्म हो गया। मार बेटा मार। सीधा ये यहीं से है, आउट आउट आउट। अब याद आ रहा है, हम इतना लंबा ही चले थे अंदर अंदर। देख रहे हो गाइस बच्चों का रिएक्शन। फीलिंग आ रही है। अब रास्ता कहाँ है भाई? अब बच्चों का हाथ मार दो यार, बेचारे बच्चे हाथ के लिए खड़े हुए थे। तो ऑफ रोडिंग होने वाली है भाई, ऑफ रोडिंग ही स्टार्ट हो गई समझ ले यहाँ से। ये रास्ता यही जा रहा है ना नीचे? नीचे जा रहा है ना? सारी ऑफ रोडिंग वाली बाइक लेकर आए हैं बंदे। यार आता फैल जाता है यार, पैर नीचे कर लूं। वायरल हो जाएंगे ना। भाई रायता फैल जाएगा यहाँ पे। अब देख रहे हो, जो कैमरे में मजा आ रहा था वीडियो में वो नहीं आ रहा जितनी हकीकत में आ रहा।
रायता फैल जाएगा, छिलते हुए नीचे गिरेंगे। लगेगा, फिसलेगी नहीं। बतख भी है, उठा ले जाओ। पानी देखो कितना साफ है। हम लगाएंगे एकदम अलग, फोटो खींचेंगे पानी के अंदर। हाँ, अंदर पता चले रस्सी डालनी पड़े। वाह, ये रहा आपका सरप्राइज मिनी लद्दाख। भाई वहाँ पे भी बंदे हैं भाई, हर तरफ। बहुत गाइस, ये रियल में देखने में बहुत ऊंचा है, बहुत बड़ा है यार। व्यूज देख रहे हो गाइस। एंड आज बहुत बंदे आए हुए हैं यहाँ पे। हाँ हाँ, यही है। तो मिलते हैं थोड़ी देर में यार।